Zaxis 220 LC टाटा इटाची का एक मशीन है। इटाची टाटा ये कोलैबोरेटेड कंपनी है, सारा एक्सकेवेटर तैयार करता है। Zaxis 220 एक 125 किलोवाट का इंजन का पावर का एक एक्सकेवेटर है। ऑपरेटिंग वेट 20,000 kg। ये जो मशीन में रिमोट ऑपरेटेड सिस्टम है, इसमें सारा डिटेल्स हम लोग को मिलता है। फ्यूल कंजम्पशन, इसका लोकेशन किधर है। इसूस इंजन, मित्सुबिशी इंजन, ऐसे बहुत इंजन का ऑप्शन है। टर्बोचार्ज इंजन, हाइड्रोलिक सिस्टम, हाइड्रोलिक वेरिएबल डिस्प्लेसमेंट का पंप का इंजन, हाइड्रोलिक सिस्टम, फ्यूल पंप, गियर पंप, रोलर्स, अपर रोलर, रोलर ओवर्स 49 8 आता है। ट्रैक डिवाइस, इसका सर्विस रिफिल कैपेसिटी भी दी है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी 400 लीटर्स। इंजन कूलेंट 23 है। इंजन ऑयल 25 लीटर्स। ट्रैक डिवाइस, ट्रक मोटर का भी ऑयल का कैपेसिटी दिया है। हाइड्रोलिक टैंक का, इसका बैक बकेट का बैको का अटैचमेंट दिया है। 0.90 m³ HD बकेट आता है। 1 m³ जनरल पर्पस बकेट आता है। ये ऑप्शनल बकेट यूज कर सकते हैं, हेवी ड्यूटी, जनरल पर्पस और लाइट ड्यूटी। ये जो है टाटा इटाची का पार्ट्स, ये एक्सकेवेटर में बहुत पार्ट्स आते हैं। इंजन का पार्ट्स, हाइड्रोलिक सिस्टम का पार्ट्स, ट्रैक डिवाइस, अंडर कैरेज का पार्ट्स, ऐसे बहुत पार्ट्स आता है इसमें। इसमें देखेगा तो देखिए, एक सैंपल, एक फ्रेम है। फ्रेम में क्या क्या है, क्या पार्ट्स आता है। मेन फ्रेम में कवर है, साइड कवर, साइड फेंडर, रबर पार्ट्स। फ्रेम के अंदर बहुत सारा पार्ट्स फिटेड है। ये जो देख रहा है साइड कवर, ऐसे बहुत पार्ट्स, पार्ट नंबर उसमें दिया हुआ है, उसमें चेक कर सकते हैं। कवर का पार्ट्स, सुपर स्ट्रक्चर, अपर स्ट्रक्चर, अंडर कैरेज, फ्रंट बूम का, बकेट का, पूरा पार्ट्स क्या क्या आता है उसमें इसमें दिया हुआ है। जो पार्ट्स खराब हो गया तो हम लोग इस हिसाब से इसको ऑर्डर करके चेंज कर सकते हैं।